गोट फार्मिंग के शौकीन अफराद, ये राजनपुरी गुलाबी बकरा है, देख सकते हैं माशाल्लाह बड़ा बकरा है। जो दोस्त गोट फार्मिंग के शौकीन हैं, ये वीडियो ख़ास उनके लिए है। बहुत ही आला किस्म का लाजवाब बकरा, पसंद आने वाला। इधर आओ भाई, बड़े कद बुत वाला जो बकरा है।